तो गाइस देखिए यहाँ पे एक फैमिली हमको दिखी है। ये एक दिन स्टैचू खेल रहे थे और खुद स्टैचू हो गए। तो देख सकते हैं आप गाइस, इसका तो पूरा ये हो गया है, देख सकते हैं। इसका पेट किसी ने उखाड़ दिया। तो गाइस देखिए ये है इसके 2 बच्चे, ये इसकी माँ है और इसका भी अभी हुआ बच्चा है, और ये इसका बहादुर बच्चा और ये इसका बाप। यहाँ पे व्यू देख सकते हैं आप गाइस। अभी आप स्वयं इधर होते तो गाइस आप बहुत अच्छा फील करते। गाइस यहाँ पे बाला कामेश्वर जी का मंदिर है। यहाँ का व्यू बहुत ही अच्छा है गाइस। आप यहाँ पे आएँ और अपना मनोरंजन करें।